बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर तौक़ीर अपने यूट्यूब चैनल पर आज एक नए नुस्खे के साथ हाज़िर है। खांसी के लिए एक नहायत आसान मुजर्रब नुस्खा बयान कर रहा हूँ। बहुत ही आसान और बिल्कुल सस्ता नुस्खा है। खुशक और सर्दी से होने वाली खांसी बहुत जल्द दूर हो जाती है। ये सर्दियों का लाजवाब तोहफा है। नज़ला ज़ुकाम खांसी के लिए ये बहुत ही मुफीद चीज़ है। जो लोग हर वक्त खांसते रहते हैं वो सिर्फ इसका एक कप इस्तेमाल करेंगे तो इस मर्ज़ से उनको सिर्फ चंद ही दिनों में आराम मिल जाता है। इससे पहले कि ये नुस्खा मैं बयान करूं, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के ऑल वाले बटन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंचते रहें। नाजरीन, यही एक सपोर्ट है जो आप मेरी कर सकते हैं। इससे मेरी भी हौसला अफजाई होती रहेगी और मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे नुस्खे पेश करता रहूँगा। नुस्खा है एलसी 200 ग्राम लेकर घर में महफूज रखें। इसमें से 10 ग्राम एलसी लेकर एक पाव पानी में डालकर आग पर जोश दें। जब पानी पक कर 50 ग्राम रह जाए तो छान कर 1 चम्मच शहद खालिस मिलाकर नीम गर्म घूंट घूंट चाय की तरह पी लेने से खुशक और सर्दी से होने वाली खांसी बहुत जल्द दूर हो जाती है। इसी तरह एक दफ़ा सुबह एक दफ़ा रात को बनाकर पी लेने से चंद ही रोज़ में इससे निजात मिल जाती है। शुगर वाले मरीज़ बगैर शहद के ही इसको पी लिया करें। बहुत ही कमाल तासीर की ये चीज़ है। खुशक और सर्दी और डस्ट की वजह से पैदा होने वाली खांसी के लिए ये बहुत ही मुजर्रब चीज़ है। इसको इस्तेमाल करें और इसके बारे में अपनी राय मेरे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दें। इसको लाइक और शेयर भी करें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासर हो। खुदा हाफ़िज़।